पौल धक्का होया साढ़े पिंड से धक्का होया जे थाने दे होण दा पिया साडा की आ जे पिंडां इत्थे कोई सरकार दा कोई नां दा ना कोई है नहीं जिथे मर्जी कोई कतल कर दिंदा जिथे कोई जो मर्जी होई जांदा किसे नूं कोई पुछदा नहीं किछदा नहीं ये कोई गल थोड़ा कोई है। बहुत ज्यादा खराब हो रहे थोड़े भी नहीं हो रहे लोग कोई सेफ नहीं है जिथे मर्जी कोई दातर फट के किसे नूं मार दिंदा। बीती देर रात पट्टी के नाल लगते पिंड सरहाली के रॉकेट के नाल हमला किया गया था वो तस्वीर असी तुहानू थाने दी पहला दिखावांगे तो इस जगह उत्ते हमला होया तो तुसीं देख सकते हो कि इस टाइम असी अमर पट्टी के नाल पिंड लगते सरहाली पुलिस स्टेशन के बाहर खड़े हैं जिथे कि तुहानू तस्वीर दिखा रहा था इसे बीती देर रात एक बजे के करीब जिहड़ा रॉकेट हमला हुंदा है जिसके कारण शीशे जड़े ने वह टुट जाते हैं तो पहले असी तुहानू तस्वीर सांझ केंद्र दीआं दिखा रहे हैं तुसीं देख सकते हो कि इत्थे रात नूं जिहड़ा रॉकेट दे नाल हमला होया तां उस कारण कोई भी फिलहाल जख्मी नहीं होया क्योंकि इस थाने दे विच SHO दे नाल होर भी जिहड़े पुलिस मुलाजम ने तां 9 जने तैनात सी तां इत्थे जिहड़ा रॉकेट दे नाल हमला कीता जांदा तां कई तरहां दे सवाल भी खड़े हो रहे ने कि रॉकेट हमला बीती देर रात ही क्यों किया गया है। तो तुसीं देख सकते हो कि सांझ केंद्र दीआं तस्वीरां असीं तुहाडे नाल सांझीआं कर रहे हां तुसीं देख सकते हो कि जिहड़े शीशे ने ਉਹ ਟੁੱਟ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤਾਂ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਇੱਕ ਪੋਸਟਰ ਥਾਣੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲੱਗਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਰਹਾਲੀ ਥਾਣੇ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਪੋਸਟਰ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਸ ਪੋਸਟਰ ਤੇ ਹੁਕਮ ਲਿਖਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਖੂਫੀਆ ਇਨਪੁਟਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਕਿ ਗੈਂਗਸਟਰਾਂ ਅਤੇ ਅੱਤਵਾਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪੁਲਿਸ ਕਰਮੀਆਂ ਦਾ ਜਾਨੀ ਜਾਂ ਪੁਲਿਸ ਵਿਭਾਗ ਦੀ ਬਿਲਡਿੰਗ ਥਾਣਿਆਂ ਦੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਦਾ ਮਾਨੀ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਸ ਲਈ ਸਭ ਡਿਵੀਜ਼ਨਾਂ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਵਿੱਚ ਤਨਾਤ ਪੁਲਿਸ ਕਰਮਚਾਰੀ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਅਤੇ ਆਪਦੇ ਦਿਨ ਪੈਂਦੇ ਥਾਣਿਆਂ ਵਿੱਚ ਤਨਾਤ ਪੁਲਿਸ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਦੇ ਥਾਣਿਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਸੁਰੱਖਿਆ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਆਦਮੀ ਮੇਨ ਗੇਟ ਤੋਂ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਜਾਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਲਈ ਬਿਲਡਿੰਗ ਥਾਣਾ ਅੰਦਰ ਐਂਟਰੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਤੌਰ ਤੇ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ID ਪ੍ਰੂਫ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਮੇਨ ਗੇਟ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਰਸਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਆਉਣ ਨਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਅਤੇ ਮੇਨ ਗੇਟ ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸੰਤਰੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਸਲੇ ਨਾਲ ਸੰਤਰੀ ਪੋਸਟ ਤਨਾਤ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸੰਤਰੀ ਪੋਸਟ ਬਣਾਈ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਸੰਤਰੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਅਤੇ ਫਿਰ ਸਾਥੀ ਕਰਮਚਾਰੀਆਂ ਦਾ ਬਚਾਅ ਕਰ ਸਕਣ। ਸਬ ਡਿਵੀਜ਼ਨ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਥਾਣਿਆਂ ਦੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਉਪ ਕਪਤਾਨ ਸਬ ਡਿਵੀਜ਼ਨਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇਗੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਾਉਣ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੋਣਗੇ। ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਥਾਣੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਲਗਾਏ ਗਏ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਦੀਆਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਰੌਕਟ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਂਝ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਪੂਰੇ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਗਬਣੀ TV ਤੇ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤਾਂ ਸਰ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੁਝ ਪਿੰਡ ਵਾਲੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਜ਼ਰੂਰ ਨੇ ਪਰ ਉਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਤਾਂ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਥਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਤਨਾਤ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਹਜੇ ਵੀ ਅੰਦਰ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਫਿਲਹਾਲ ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੀ ਚਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਦੇ DGP ਗੌਰਵ ਜਾਧਵ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਗੇ ਤਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਫੋਰੈਂਸਿੰਗ ਲੈਬ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਹਰ ਪਾਸੇ ਉਹ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਆਖਰਕਾਰ ਜਿਹੜਾ ਰੌਕਟ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਆਖਰਕਾਰ ਬੀਤੀ ਦੇ ਰਾਤ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਹਮਲਾ ਦੇ ਰਾਤ ਹੀ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ 1 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜਾ ਰੌਕਟ ਦੇ ਨਾਲ ਹਮਲਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਸਾਂਝ ਕੇਂਦਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੇ ਉਹ ਟੁੱਟ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਤਾਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਰਮੀ ਦੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਰਮੀ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀਆਂ ਹਨ ਤਾਂ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਨਾਤੀ ਜਿਹੜੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚੈਕਿੰਗ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਲਗਾਤਾਰ ਉਹ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਗਬਾਣੀ TV ਤੇ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਤਨਾਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਤਾਂ ਹਰ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਨਿਗਾਹ ਰੱਖੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਬੀਤੀ ਦੇ ਰਾਤ 1 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਕਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਰੌਕਟ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤਾਂ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁਕਮ ਥਾਣੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਵੀ ਲਗਾਏ ਗਏ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਗਬਾਣੀ TV ਤੇ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਫਿਲਹਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੀ ਦੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ DGP ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਗੇ ਤਾਂ ਫਿਲਹਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਖਰਕਾਰ ਰੌਕਟ ਹਮਲਾ ਕਿਸ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਥੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਸਵੀਰਾਂ
लाइव जगबन टीवी दिखा रहा तुम देख सकते हो कि फोरेंसिक लैब दीम जड़िया इतने पहुंचिया हुई ने तो वही तस्वीर असं तुम्हें दिखा रहे तुम देख सकते हो कि काफ़ी वही गिनती मुलाजम इतने पहुंचे हुए हैं। तो थाने के अंदर दी भी एक बार तस्वीर तुम्हें फिर साझिया करा तुम देख सकते हो कि मुलाजम दिखाई जरूर दे रहे हैं तो उन्होंने वालों मेन गेट जोड़ा वह बंद किया गया है तो किसी को भी अंदर नहीं जान दिता जा रहा तो अंदर जोड़ा रॉकेट हमला किया गया है तो उस कारण शीशे टुट चुके हैं तो वह तस्वीर असी तुहानू दिखा रहे हैं। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤਾਂ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਉਹ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਚੈਕਿੰਗ ਕੀਤੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੰਧ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਟੁੱਟ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇੰਨਾ ज़्यादा तेज़ हमला जिहड़ा देर रात इत्थे होया है तो वह भी तस्वीर असीं तुहानूं दिखा रहे हैं। तो मैं कहना चाहवांगा अपने कैमरामैन नूं जूम किया जाए क्योंकि जिहड़ी कंध असीं सांझ केंद्र दे बिल्कुल नाल दी दिखा रहे हैं तो वह भी टुट चुकी आ तां असीं जूम करके तुहानूं तस्वीर भी दिखावांगे। तुसीं देख सकते हो कि इत्थों दीआं तस्वीर असीं तुहाडे नाल सांझीआं कर रहे हैं तो उस दी कंध जिहड़ी उह पाड़ चुकी है तो कंधां दे उपर कई तरह के निशान भी लगे हुए हैं तो वह तस्वीर असीं तुहाडे नाल सांझीआं कर रहे हैं। तुसीं देख सकते हो कि इत्थे जदों देर रात रॉकेट हमला होंदा है तो शीशे तो टुटते हैं फिलहाल कंधा भी पाड़ चुकिया ने तो वह तस्वीर असीं तुहाडे नाल दिखा रहे हैं। तुसीं देख सकते हो कि जगबन टीवी दे इस वेले असीं लाइव तस्वीर सहराहाली थाने के बिल्कुल नाल जिहड़ा सांझ केंद्र बनया है तो उहदियां तस्वीर सांझियां कर रहे हैं। तो बैक साइड दीआं भी तस्वीर असीं तुहानूं दिखा रहे हैं। तुसीं देख सकते हो कि इस एंटर ते जिहड़ा नाल ही बिल्कुल थाना है जिथे कि पुलिस मुलाजम दिखाई दे रहे हैं तो वह तस्वीर असीं तुहानूं दिखा रहे हैं। तो थाने के बिल्कुल नाल ही जिहड़ा सांझ केंद्र है तो उस जगह के उपर हमला हुंदा है तो उस जगह दीआं कंधां जिहड़ियां पाटियां होईयां ने तो वह भी असीं तुहानूं तस्वीरां दिखाईयां ने। तो तुसीं देख सकते हो कि हुण असीं तुहानूं होर भी तस्वीर दिखावांगे। तुसीं देख सकते हो कि फोरेंसिक लैब तां होर भी वड्डी गिणती दे विच अधिकारी इत्थे पहुंचे हुए ने तो उन्हां दे वल्लों जांच की जा रही है। तो थोड़े ही देर दे विच पंजाब दे डीजीपी गौरव यादव भी इत्थे पहुंचणगे ते नाल होर वड्डे अधिकारी भी इत्थे पहुंचणगे। फिलहाल उन्हां दे वल्लों जांच की जाएगी कि आखिरकार थाने दे विच किस दे वल्लों हमला किया गया। तो जिस जगह पर बंब के नाल यह घटना हुई है तो उस जगह पर असी खड़े हैं। तो पिंड वाले भी तुम देख सकते हो कि वड्डी गिनती दे विच इत्थे पहुंचे हुए हैं। तो पिंड वाले दे नाल भी गलबात करने हैं। तो की नाम है जी तुहाडा? सुखविंदर सिंह है जी मेरा नाम। हाँ जी, कितों के नाल वाले? अभी इतों सराली लोकल है जी इतों के। हाँ जी, असं यही कह रहे जी वेखो जी पुलिस है ये पुलिस सेव नहीं है तो फिर अं कहीं सेव कि आवेंगे साढ़े निके निके बच्चे स्कूलों से पढ़ते अगर वेखो कॉलेज बहुत वधिया ने अज थाने इदा कम हो गया कल स्कूल भी कोई इदा कम हो गया साढ़े निके निके बच्चे गरीब है अगर अं कि जावे साड़ी पुलिस सेव नहीं गई तो फिर अं की करांगे। ये वेखो सरकार को ये बहुत बड़ा स्टैप लेना चाहिए ये कार्रवाई होनी चाहिए है अगे भी एक दो थामा तो सुबह नहीं हो तो की कुछ हो रहा है तो ये बहुत वड्डी जांच की लोड़ है जी। तुहानू किस तरह पता लगता है जो इतने अटैक होंगे? देखो अं मोबाइल च उस वे चले गए सारा कुछ अं वेख के आए हैं आ नाल दे पिंड उस वे तुरंत पहुंचे भी की गल हो गई है आके वेखे सारे थोड़े सामने बहुत कुछ वेख के सानू बहुत मतलब दुख है इस चीज़ का कि साढ़े बच्चे भी इन्हें शहरों के इतने सवारियां खड़दियां आम बसा रुक दिया साढ़े बच्चे स्कूल आते पढ़ते आते हैं तो साड़ी पुलिस सेफ नहीं है तो सा कि जिस तरह रात को रॉकेट के नाल हमला किया गया तो पुलिस मुलाजम भी जख्मी हो सकते थे या फिर होर भी वड्डी घटना हो सकती थी पिंड बहुत कुछ हो सकता है जिहड़े भी बंदे ने जिस तरह भी जिवें जिन्हें भी किया है उन्हें अपने लिए पूरी तैयारी ना किया है वेखो वो सुटन के कारण वो जो हरफल गया कि थोड़ा पिछे रह गया अंदर चले जाता तो बहुत नुकसान हो सकता है जिते पुलिस सेफ नहीं उत्थे पब्लिक तो तुम्हें फिर पता ही है वो सेफ नहीं हो सकती अपना तो यही कहना है जी। बिल्कुल तुसीं देखा कि पिंड वालों के वालों कई तरह के सवाल किए गए हैं उन्होंने वालों कहा जा रहा कि जिते पंजाब पुलिस ही नहीं सेफ तो उत्थे आम बंदा कितों सेफ होएगा। तो तुसीं देख सकते हो कि वड्डी गिनती दे विच पिंड वाले इत्थे पहुंचे हुए हैं तो उन्होंने वालों दस्या जा रहा है कि जदों वो खबरां वेखते हैं तो वह वेखते हैं कि उन्होंने पिंड दे विच इह घटना हो चुकी है तो वह इत्थे पहुंचते हैं तो बजुर्ग भी इत्थे पहुंचे ने तो की कहना चाहते हो जी जी इत्थे घटना हुई है जी थाने दे विच? ये थाना नहीं साडा थाने नूं भज्जी दा जे थाना नहीं ये कम सेफ तो अं कि हो सकता बहुत माड़ी गल की समझते हो जी जी एडा वड्डा रॉकेट दे नाल ब्लास्ट किया गया पहली बार देखने को मिलया इत्थे अहीं बहुत माड़ा बहुत धक्का होया साडे पिंड दे धक्का होया जे थाने दे होंदा पिया साडा की होर भी कर सकते हैं।
जे पिंड वाले की करें जे थाने जे चल गए थे जे पिंड इतने कोई सरकार का कोई ना का ना कोई है नहीं जिसे मर्जी कोई कतल कर दिता जिसे कोई जो मर्जी हो जाता किसी कोई पुछता नहीं किसता नहीं ये कोई गल थोड़ा कोई है इधर उधर कांग्रेस की सरकार सब चंकी कोई यह जी गलबात नहीं होंगी कोई वारदात नहीं ना कोई होंगी बंदे सेफ तो है ना ये थोड़ा भी कभी कोई मारता कभी कोई मारता यह कभी कोई गल हुई कोई क एक नकोदर दस दे बंदा मारिया रोज़ ही मरी जाते की गल पुलिस वाले किसे फड़ नहीं सकते किसी को एडे काम होंगे पंजाब दे विच ते होर सिद्धू मूसेवाला मारता कने संदीप अंबियां मारता इन्हें तो एक को नहीं अजे तक बंदा को फड़िया गया लगता कि पंजाब के हालात लगातार खराब हो रहे हो रहे जी बहुत ज्यादा खराब हो रहे थोड़े भी नहीं हो रहे लोग कोई सेफ नहीं है जिसे मर्जी कोई दातर फट के किसी मार दिता पैसे मंगन डे गैटियां लोगों तो किसी तो 10,000 किसी तो ना किसी तो 10 लाख किसी तो 20 लाख जो रुपया पूरा दें अगला रगैल छटा देखा कि पिंड वाले इतने पहुंचे हुए हैं तो इन्होंने वालों कई तरह के सवाल सरकार के उपर खड़े किए गए इन्होंने वालों कहा जा रहा है कि जदों की ही पंजाब के आम आदमी पार्टी की सरकार आई हुई है तो उदों के ही पंजाब के हालात लगातार खराब होंगे जा रहे हैं तो नाल ही पिंड वाले वालों कई तरह के सवाल गैंगस्टर के उपर भी खड़े किए गए हैं उन्होंने वालों कहा जा रहा है कि गैंगस्टर शरेआम धमकियां दे रहे हैं तो शरेआम फरौतियां मांग रहे हैं तो हुण लगातार घटनावां हो रही ने तो इन्हों जिहड़ा कि देखा जाए तो जो दोबारा आने वाले समय के अजिहियां घटनावां ना हो सकन जगबन टीवी लई गुरप्रीत सिंह अमृतसर।